हाँ, जब हम कहते हैं ऑस्टियोपोरोसिस तो इसका मतलब क्या होता है? हड्डियां पोरस हो गई, हल्की हो हाँ। गई, ठीक है। हड्डियां हल्की हो गई, ऑस्टियोपोरोसिस बोल रहे हैं। मगर ये क्यों हो रहा है? ये क्यों हो रहा है, ये तो हमने बताया नहीं। अच्छा, मुझे एक बात बताइए, आप सबकी ऑब्जर्वेशन में ये होगा, आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा, दुनिया में कोई भी एक इंसान है जो कि कैल्शियम खा के ऑस्टियोपोरोसिस ठीक हो गया? ऐसा कोई भी ऐसा नहीं है। तो, हाँ, ठीक है, तो हम प्रॉब्लम को इन्होंने एक उनकी बात लाइफ में डिफाइन कर रहे हैं, बहुत मिस लेकिन किया हुआ है। जो हम प्रॉब्लम जानते ही नहीं। जब हम हाँ। ऑस्टियोपोरोसिस बोलते हैं तो हमें मालूम ही नहीं कि हो क्या प्रॉब्लम है। तो पहली बात, हम्म। आपके शरीर का एब्जॉर्प्शन कम हो गया। हम्म। तो एब्जॉर्प्शन कम कैसे होगा? अभी मैंने वेबिनार, इसी में क्वेश्चन आंसर करते समय मैंने बताया एक, कि आपकी इनहेलेशन जो है वो कम हो गई ना। आप इनहेल हम्म। कम कर रहे हैं क्योंकि सब कुछ पोल्यूटेड है और डिविएटेड है, तो आप इनहेल कम कर रहे हैं। एक बात हम्म। बताइए, जब आप जूस पीते हैं, हम्म। जब आप जूस पीते हैं तो खींचने के लिए, एब्जॉर्ब आपके शरीर की तरफ में जाए तो आप खींचते हैं ना, हाँ, हाँ, उस हाँ। जूस को खींचते हैं। तो आपकी हम्म। खींचने की क्षमता ही कम हो गई अगर, तो आपके बॉडी का एब्जॉर्प्शन ही कम हो जाएगा। आप कितना भी कैल्शियम दो, आपका बॉडी हाँ। एब्जॉर्ब करेगा ही। हम्म। हम्म। तो एब्जॉर्प्शन बढ़ाने के लिए कौन सी दवाई चाहिए? कोई भी दवाई नहीं होती, ना हो सकती है। ये आपको अपनी, ये आप देखेंगे, एब्जॉर्प्शन बढ़ाने के लिए आपको अपान पक्ष बढ़ाना पड़ेगा, अपान शक्ति बढ़ानी पड़ेगी। अपान शक्ति कैसे बढ़ाएंगे? अगर किसी चीज, सांस को लेके आप रोक पाए, तो आप देखेंगे उनको ऑब्जर्व करके, वो रोकने की क्षमता उनकी बहुत कम है। तो रोकने की क्षमता जैसे ही बढ़ेगी उसको अपान शक्ति कहते हैं, और उससे बॉडी का एब्जॉर्प्शन बढ़ता है। तो हमारे प्रोग्राम में लोग आते हैं जिनका एचबी काउंट बहुत कम हो गया, उनका एचबी काउंट बढ़ गया, हड्डियां मजबूत हो जाती है लोगों की, जो चल नहीं पा रहे चलने लग जाते हैं। तो ये क्या हो रहा है? आपके शरीर की ही वो शक्ति है जिसको आपने एक प्रैक्टिस करके बढ़ा दिया, तो इससे आराम मिल जाए। अब एक और चीज है, एज हमेशा याद रखें, ध्यान रखें। एक और चीज ध्यान रखें, हमेशा जिंदा रहने की कोशिश ना करें। आपका जीवन सुंदर होना चाहिए, आपका जीवन पावरफुल होना चाहिए, मगर यह भी फिरंगी आइडिया है। किस चक्कर में पड़ गए हमारे यहां पे? हम हमेशा नहीं जीना चाहते। हमेशा जियोगे तो लाइफ बर्बाद हो जाएगी। हमेशा नहीं जीना चाहते। हम अपना अच्छा काम करेंगे, अपने बच्चों को ट्रांसफर करेंगे, बोलेंगे भैया तुम रहो खुश और हम चलें। तो इस देश में हम सबसे ज्यादा इज्जत किसको देते हैं? मृत्यु को देते हैं। इफ यू कैन इफ यू कैन हैंडल डेथ, यू विल हैंडल बर्थ, अदरवाइज द बर्थ विल बिकम बैड। तो इसीलिए 1000 साल पहले इस देश में केवल एक ही देवता थे, मृत्यु के देवता। ओनली शिवा टेम्पल अक्रॉस इंडिया, बिकॉज वी अंडरस्टूड दिस इज द बेस, यही है। ये आप किस चक्करों में पड़ गए? ये फिरंगी चक्करों में पड़ गए। वो जिंदा रखना चाहते हैं अपने आप। नहीं नहीं, इस देश में ऐसा हमने नहीं किया, क्योंकि हमारे पूर्वज समझदार थे। दुनिया में इकलौता कोई समझदार देश है तो हमारा देश है, हमारे पूर्वज हैं। मगर आपको उनको समझना पड़ेगा, ठीक है ना? क्योंकि छोटे मोटे स्ट्रेट जैकेट लॉजिक से हम बहुत गहरी चीजें नहीं समझ पाते, ठीक ना? स्ट्रेट जैकेट लॉजिक कहते, लॉजिक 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 करके दुनिया बर्बाद कर दिया हमने, है ना? लॉजिक, स्ट्रेट जैकेट लॉजिक, लीनियर मैथमेटिक्स से एलोपैथी कुछ भी ठीक नहीं कर पा रही है। तो आपको वैदिक मैथमेटिक्स पे आना पड़ेगा, नॉन लीनियर मैथमेटिक्स पे आना पड़ेगा, ठीक है? तो आप समझ पाएंगे इसको, लाइफ को। इसीलिए हमने साइकिल बोला, हमने स्ट्रेट लाइन नहीं बोला। हमने क्या बोला? संसार। संसार का मतलब क्या? साइक्लिकल। आप इस दुनिया में कुछ भी देख लो, कुछ भी स्ट्रेट नहीं है, सब कुछ साइक्लिकल है। तो आपको मृत्यु को बहुत सुंदर बनाना पड़ेगा। और वो कब बना पाएंगे? जब आपका एक्सपीरियंस पूरा होगा ना, तब मृत्यु सुंदर होगी। जब आप स्कूल को अच्छे से एक्सपीरियंस कर लेंगे तब कॉलेज में जाना चाहते हैं ना, वरना स्कूल में ही अटके रहना चाहेंगे। यही हमारी हालत है।
We just want to cling on to life. No, you don't want to progress. ये अच्छी बात है. तो इसीलिए that is why everybody's responsibility to empower themselves. ये जरूरी है. और ये अगर आप करेंगे तो आप देखेंगे कि they cannot be medicine for all this. नहीं, it's just very simple to actually come out of. बुढ़ापा आ गया, कम से कम हमें इंश्योर करना चाहिए अपने बुजुर्गों के लिए कि ऐसा ना हो कि तड़पते हुए जाए. कुंभक करेंगे ना, तो अगर आप लाइफ में कुछ ले तो नहीं जा सकते अक्रॉस दिस लाइफ. एक चीज बता रहा हूं, यू विल टेक कुंभक अलोंग विद यू. अगर आज आपको इस लाइफ में ये ठीक नहीं कर पाया तो आपकी अगली लाइफ ठीक कर देगा. हालांकि दिस इज समथिंग आई शुड नॉट बी स्पीकिंग, दिस इज एसोटेरिक, आप को रिलेट नहीं कर पाएंगे. बट आई हैव अ लिवरेज ना, स्वामी लगा हुआ मेरे आगे, आई हैव अ लिवरेज टू स्पीक. तो ले सकता हूं मैं थोड़ा.